जो चोर गाड़ियों को चुरा के ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का पापड़ बनेगा। चलो देखते हैं आज किस गाड़ी का पापड़ बनता है। लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर अपने 3 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में मेरा नाम जरूर लिख दे। अरे सच में ये तो वही गाड़ी निकली। इस गाड़ी का तो माँ बहन एक हो गया।